मुझको तुम अच्छी लगती हो। इस कविता का प्रश्नोत्तर करें। पेड़ पौधों पर हवा के चलने का क्या असर होता है? पेड़ पौधे पर हवा चलने से पेड़ पौधे नाचते गाते और झूमते हैं। फूलों को गुमसुम क्यों कहा गया है? फूलों को गुमसुम कहा गया है क्योंकि फूल सोच रहे हैं कि उनकी गंध कौन ले जाएगा चारों ओर। कवि ने हवा को कहां कहां जाने को कहा? कवि ने हवा को आसमान में, मैदान में और पर्वत पर जाने को कहा। हवा के स्वर कैसे कैसे होते हैं? हवा के स्वर कब सन सन, साय साय और कब भन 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 होते हैं। दूसरी पंक्ति में वे पद किसके लिए आया है? दूसरी पंक्ति में वे पद पेड़ और पौधे के लिए आया है। कवि हवा को बोल के पैरों से लिपटने को क्यों कह रहे हैं? कवि हवा को बैलों के पैरों से लिपटने को कह रहे हैं ताकि उन्हें चक्कर लगाने में आसान हो। गुमसुम फूल हवा को बगिया में क्यों बुलाते हैं? गुमसुम फूल हवा को अपनी गंध ले जाने के लिए चारों ओर बुलाते हैं बगिया में। हवा नाविक की मदद किस प्रकार करती है? हवा नाव की पाल को उड़ाकर दूर ले जाती है। इसी तरह हवा नाविक की मदद करती है। कवि को हवा किस रूप में अच्छी लगती है? कवि को हवा सुहानी और शीतल रूप में अच्छी लगती है। निम्नलिखित भावार्थ के लिए उपयुक्त काव्य पंक्तियां पाठ से छांटकर लिखें। फूल अपनी गंध को सब जगह फैलाना चाहते हैं क्योंकि वो खिलते हैं और मुरझा जाते हैं। उनकी सुगंध को हवा ही सब जगह फैला सकती है। हवा जरा आओ बगिया में, गुमसुम फूल बुलाते हैं, कौन गंध ले जाए उनकी, खिलते हैं सकुचाते हैं। हवा नाव की पाल उड़ाकर नाविक की मेहनत कम कर दो, फकीसी तरह उनकी नावों को दूर दूर तक ले जाओ। नाविक की मेहनत कम कर दो, उनके पाल उड़ाओ तुम, फकीसी उनकी नावों को दूर दूर ले जाओ तुम। बात भाषा की। फूल दिए गए शब्दों के दो दो समानार्थक शब्द चुनकर लिखें। फूल कुसुम सुमन, पर्वत गिरी पहाड़, आसमान आकाश अंबर, हवा वायु पवन, नाव नौका तरणी। कविता से तुक वाले शब्द चुनकर लिखें। गाएं वो, खाएं वो, वे। उड़ाओ तुम, जाओ तुम, बुलाते हैं सकुचाते हैं, गाती हो आती हो। उदाहरण को ध्यान से पढ़े, समझे और लिखें। नीला आसमान, गुमसुम फूल, सुहानी सुबह, मनसी हवा, पखीसी नाव। नीचे दी गई पंक्तियों में से संज्ञा शब्द छांटकर लिखें। चलो हवा भर दो पेड़ों को, नाचे झूमे गाए हुए। हवा पेड़ों, बैलों के पैरों में लिपटो, रह रह कर चक्कर खाए हुए। बैलों पैरों, नाविक की मेहनत कम कर दो, उनके पाल उड़ाओ तुम, नाविक पाल। पखीसी उनकी नावों को दूर दूर ले जाओ तुम, पक्षी नाव।